क्लाइमेट कुछ अच्छा नहीं लग रहा। पता नहीं ऊपर से ये डस्ट जैसा क्या गिर रहा है। ये है मेरा शक्तिशाली नीम पावर ड्रिंक। ये नीम ड्रिंक पीने से तुम्हारा सबका जुकाम ठीक हो जाएगा और छींकना भी बंद हो जाएगा। अच्छी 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 इस नीम जूस से तुम सब हमेशा बीमारियों से दूर रहोगे। इसको पीने के बाद तुम्हें एक छींक भी नहीं आएगी। आपको भी छींक आ गई। आप भी पी लीजिए। जरूर, क्यों नहीं। अच्छी मुझे नहीं पीना ये कड़वा जूस। अच्छी ये सब क्या हो रहा है? अरे वाह, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। शिवा, तुम मदद करने आए हो या मुसीबत बढ़ाने? सब नीचे छुप जाओ, नाना जी को छींक आने वाला है। तुम लोग जमीन पर क्या कर रहे हो? और ये ग्लास जमीन पर क्या कर रहा है? ये सब क्या हो रहा है? सारा वेदा सिटी छींक रहा है। कुछ तो गड़बड़ है। आखिर ये है क्या चीज? जरूर कोई एलियन वायरस है। देखो, ये जो कुछ भी है हर जगह फैला है। चोर चोर लड्डू सिंह के होते हुए वेदास सिटी में क्राइम का होना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। नामुमकिन। मेरा बैग वापस दिलाने के लिए शुक्रिया लड्डू सिंह जी। यही तो मेरा काम है, चुन चुन के क्रिमिनल्स को पकड़ना और धोना। धप्पा धप है न पेड़ा राम? सर, पर मैं क्रिमिनल नहीं हूँ। पकड़ो उसे। नाक से निकली एक छींक से हाथ में आया चोर भाग गया। बेड़ाराम, पकड़ो उसे। मैं चोर को कैसे काबू में करूँ जब मैं अपनी छींक को काबू में नहीं कर पा रहा हूँ। ये हमें उन जर्म से बचाएगा और इससे तुम्हारी छींक भी रुक जाएगी।
थैंक्स शिवा। हमें सबको अलर्ट करना होगा। हेलो लड्डू सिंह जी, एक एस्ट्रॉइड सीधा वेदा सिटी की तरफ आ रहा है। सब लोगों को घर के अंदर ही रहने के लिए खबर कर दीजिए और सब लोगों को फेस मास्क लगाने के लिए बोल दीजिए ताकि वो अपनी छींकें रोक सके। या एस्ट्रॉइड आ रहा है मेरी वेदास सिटी की ओर। मैं उस एस्ट्रॉइड को छोड़ूंगा नहीं। पहले सबको खबर करता हूँ। वेदास सिटी के लोगों सावधान हो जाओ। एक एस्ट्रॉइड हमारी सिटी की तरफ आ रहा है। सब अपने अपने घर में ही रहो और छींक रोकने के लिए फेस मास्क पहन लो। जल्दी जल्दी। मैं इस पत्थर से उस एस्ट्रॉइड के टुकड़े टुकड़े कर दूंगा।